दोस्तों नमस्कार, मैं हूं संजीव श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं पिक्चर प्लस। दोस्तों पिक्चर प्लस में आज हम बात करेंगे हिंदी फिल्मों में होली और होली गीतों की। लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं और बाय मी ए कॉफी का लिंक क्लिक कर हमारे लिए कॉफी खरीदें। पिक्चर प्लस की मदद के लिए कॉफी ही काफी है। तो चलिए बात करते हैं हिंदी फिल्मों में होली और होली गीतों की। आखिर हिंदी फिल्मों में होली की शुरुआत कब होती है? पहला होली गीत कौन सा है? यह अभी तक एक अनुसंधान के विषय है, लेकिन मोटे तौर पर फिर भी कुछ ऐसे तथ्य सामने आए हैं जिनका जिक्र आज मैं करूंगा। आप सबसे गुजारिश है इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिएगा, तभी आप इस वीडियो का पूरा मकसद ठीक से समझ पाएंगे। हिंदी सिनेमा में होली के रंग और गीतों का अपना खास महत्व रहा है। होली उमंगों और सामाजिक एकता का उत्सव है और सिनेमा मनोरंजन का महोत्सव। ऐसे में सिनेमा ने होली के रंग और गीतों ने हमेशा से पूरे समाज का भरपूर मनोरंजन किया है। एक ऐसा मनोरंजन जहां किसी प्रकार का भेद नहीं होता। कल्पना कीजिए अगर होली के गीत सिनेमा में नहीं होते, हम किस धुन पर थिरकते। लोक धुन या होली के लोकगीत अब गांव तक ही सीमित हो चुके हैं। ले दे के मथुरा, वृंदावन या बरसाने के होली और वहां के लोकगीत ही हमें देखने सुनने को मिलते हैं, जबकि देश के बाकी भूभागों में फिल्मी होली गीतों की धुन आज भी छाई रहती है। तो चलिए आज हम हिंदी फिल्मों की कुछ मोस्ट पॉपुलर होली गीतों की चर्चा करते हैं और यह जानने का भी प्रयास करते हैं कि होली की शुरुआत फिल्मों में कब से होती है, पहला होली गीत कौन सा है और आज की तारीख में आज की फिल्मों में होली क्यों धीरे धीरे कम होती जा रही है। आजादी से पहले होली का पॉपुलर गीत हमें सन 1940 की फिल्म औरत में देखने को मिलता है। यह फिल्म महबूब खान ने बनाई थी, जिसका रीमेक मदर इंडिया के तौर पर हुआ था। औरत में 2 होली गीत थे। एक गीत था जमुना तट श्याम खेले होरी और दूसरा गीत था आज होली खेलेंगे साजन के संग। इन गीतों को संगीतकार अनिल विश्वास ने कंपोज किया था। ऐसा माना जाता है हिंदी सिनेमा में टिपिकल होली गीत की शुरुआत सन 1940 की फिल्म औरत से ही होती है। लेकिन मेरा मानना है कि फिल्म इतिहासकारों को इस दिशा में अभी और अनुसंधान करना चाहिए। इसके बाद सन 1950 की फिल्म जोगन में यह मोस्ट पॉपुलर होली गीत सामने आता है। गीता दत्त की सुरीली चुलबुली आवाज में गाया गया गीत डारो रे रंग डारो रे रसिया ने उस दौर में लोगों का दिल जीत लिया था। वैसे तो दिलीप कुमार और नरगिस की यह फिल्म अपने मधुर भक्ति गीतों के लिए भी विख्यात है, लेकिन उन्हीं के बीच इस होली गीत ने नया बेंचमार्क स्थापित किया था। इसके बाद सिल्वर स्क्रीन पर होली गीतों की बहार आ जाती है। सन 1953 में एक और फिल्म आती है आन, और एक बार फिर से दिखते हैं दिलीप कुमार। हिंदी सिनेमा के इतिहास में आन फिल्म का अपना खास महत्व है। दिलीप कुमार के साथ निम्मी और नादिरा ने इस फिल्म में शानदार अभिनय किया था। मधुर गीत, संगीत और रोमांचक दृश्यों को लेकर आज भी उस फिल्म की चर्चा की जाती है। इस फिल्म का होली गीत खेलो रंग हमारे संग आज दिन होली का है आया आज भी होली के मौके पर खूब सुने जाते हैं। बांका नौजवान दिलीप कुमार के साथ दिलकश मुस्कान वाली अभिनेत्री निम्मी की जोड़ी पर्दे पर खूब भाती है। सन 53 में ही 2 और फिल्में आती हैं, राही और माशुका। इन दोनों फिल्मों में होली गीत ने धूम मचाई थी और उनके गीत आज भी खूब सुने जाते हैं। राही का गीत था होली खेले नंदलाला बिरज में होली खेले नंदलाला। एक बार फिर अनिल विश्वास का मधुर संगीत गाया था इरा मजूमदार ने। अनिल विश्वास की लोक धुन में असम और बंगाल के लोक नृत्यों की छटा देखते ही बनती है। ख्वाजा अहमद अब्बास की इस फिल्म में देवानंद और
नलिनी जयवंत के अलावा बलराज साहनी ने प्रमुख भूमिका निभाई थी। खास बात यह कि इसी साल फिल्म आती है माशुका, और इस फिल्म में भी मुकेश और सुरैया के गाए गीत का मुखड़ा भी ज्यों का त्यों है, होली खेले नंदलाला बिरज में होली खेले नंदलाला। इस बार गीतकार थे शैलेंद्र और संगीतकार रोशन। गौर करने वाली बात यह है कि करीब 10 साल के बाद एक फिल्म आती है गोदान, और उस फिल्म में भी एक बार फिर से इसी मुखड़े का होली गीत हमें सुनने को मिलता है, जिसे महमूद के ऊपर फिल्माया गया था और आवाज थी मोहम्मद रफी की। बस अंतर थोड़ा सा था, इस बार लिखा गया था होली खेलत नंदलाल। जाहिर है यह मुखड़ा लोक गीतों से लिया गया था, जिसे फिल्मकारों ने अपने तरीके से फिल्मों में प्रस्तुत किया। तो चलिए बढ़ते हैं आगे की फिल्मों की ओर। सन 1954 की फिल्म थी पूजा, और 56 की फिल्म दुर्गेश नंदिनी भी होली गीतों के लिए काफी अहम है। पूजा के गीत होली आई प्यारी प्यारी भर पिचकारी और दुर्गेश नंदिनी का गीत मत मारो श्याम पिचकारी आज भी काफी लोकप्रिय है। दुर्गेश नंदिनी में हेमंत कुमार ने संगीत दिया था, और यह गीत बीना राय और प्रदीप कुमार पर फिल्माया गया था। अब तक हमने जितने भी होली गीतों का जिक्र किया है, उन सब में एक बात कॉमन है। उनमें खास तौर पर राधा कृष्ण कन्हैया गोपिया जैसे शब्द आमतौर पर आ ही जाते हैं। और एक बार फिर से जब सन 1957 की फिल्म आती है मदर इंडिया, वहां कुछ ऐसा ही सुनाई देता है। भारत के गांव और बदहाल किसान की दारुण कथा दिखाने वाली फिल्म मदर इंडिया खेत खलिहान की खुशहाली और महिला सम्मान का खास संदेश भी देती है। लेकिन यह फिल्म होली के एक बहुचर्चित गीत के लिए भी जानी जाती है। होली आई रे कन्हाई रंग बरसे सुना दे जरा बांसुरी। शमशाद बेगम की खनकती आवाज, नौशाद का संगीत और शकील बदायूनी के बोल, जबकि पर्दे पर नरगिस और राजकुमार अपने खुशहाल पलों के साथ इस होली गीत का आनंद उठाते हुए। मदर इंडिया के 2 साल बाद यानी सन 1959 में फिल्म आई नवरंग। वी शांताराम द्वारा प्रस्तुत यह फिल्म क्लासिक फिल्मों की श्रेणी में अहम स्थान रखती है। कल्पना लोक या कि फैंटेसी का सृजन करने में शांताराम का कोई सानी नहीं। इस फिल्म के भरत व्यास के लिखे गीत और सी रामचंद्र के संगीत पर उन्होंने जिस तरह का रूपक रचा, वह सिनेमा के इतिहास में अमर हो गया। गीत के बोल थे, अरे जा रे हट नटखट ना छेड़ मुझे पनघट, पलट के दूंगी आज तुम्हें गाली रे, मुझे समझो ना तुम भोली भाली रे। हिंदी फिल्मों के टॉप होली गीतों में आशा भोसले और महेंद्र कपूर का गाया यह गीत काफी महत्वपूर्ण स्थान रखता है। लेकिन छठा दशक आते आते होली गीतों की शब्दावली में बदलाव आने लगा। राधा और कृष्ण जैसे शब्द कुछ कम हुए और होली गीतों की भाषा जिंदगी के कुछ करीब होने लगी। सन 60 में फिल्म आती है कोहिनूर। गाना था तन रंग लो जी आज मन रंग लो तन रंग लो। पर्दे पर दिलीप कुमार और मीना कुमारी की जोड़ी, और पर्दे के पीछे लता मंगेशकर और मोहम्मद रफी की आवाज, और उस आवाज को शब्द और सुर देने वाले गीतकार शकील बदायूनी और संगीतकार नौशाद की जोड़ी। पहली बार होली गीतों में तन के साथ मन को भी रंगने की यहां पर बात कही जाती है। और मुझे लगता है फिल्मों में होली गीतों और उसकी पिक्चराइजेशन की शैली का बदलाव यहीं से शुरू भी हो जाता है। सन 1965 में आई ऋषिकेश मुखर्जी की फिल्म दो दिल में होली गीत राधा कृष्ण की माया और काया से बाहर निकलता है और बम बम लहरी की शरण में जाता दिखाई देता है। गीत के बोल कैफी आजमी ने लिखे थे और संगीत दिया था हेमंत कुमार ने। अगले साल ओपी रहलन की फिल्म फूल और पत्थर में एक बार फिर तन और मन की होली की बात कही गई। गीत के बोल थे, लाई है हजारों रंग होली, कोई तन के लिए कोई मन के लिए। फिल्म में धर्मेंद्र और मीना कुमारी ने मुख्य भूमिका निभाई थी और इस गीत के बैकग्राउंड में मीना कुमारी की उदास दुनिया को रंगों से भरने की कोशिश की गई थी। शायद फिल्मों में होली का चित्रण बदलने का यह दौर था
और इसका असर पड़ा राजेश खन्ना की फिल्म कटी पतंग पर, जिसका मोस्ट पॉपुलर गाना आज न छोड़ेंगे ने बहुत ही धूम मचा दी। किशोर कुमार की मस्त आवाज और राजेश खन्ना का मस्ताना अंदाज लोगों को दीवाना बना देता है। गीत का बेबाक बोल नई पीढ़ी के दिलो दिमाग पर नशा सा असर करता है। आनंद बख्शी ने इसके जरिए होली गीतों की परंपरा ही बदल दी और ऊपर से आर.डी. बर्मन के संगीत ने नयापन का नया एहसास करा दिया। यहाँ के होली गीत में दूसरा रंग भी है जो कि आशा पारेख के रूप में नजर आता है। वास्तव में बुरा न मानो होली है, इस मस्त मुहावरे का इस होली गीत पर भरपूर प्रयोग किया गया था। दरअसल होली गीत किसी भी फिल्म की सफलता की गारंटी बन गए और यही वजह है कि उस दौर में तकरीबन बहुत सारी फिल्मों में होली गीत होते थे और इस हिट फार्मूला को आगे भी खूब आजमाया गया। होली गीत इतना लोकप्रिय हुआ कि आगे चलकर कुछ फिल्मों के टाइटल को भी होली को ही समर्पित कर दिया गया, जैसे सन 70 की फिल्म होली आई रे और 73 की फिल्म फागुन। होली आई रे फिल्म में माला सिन्हा पर फिल्माया गया टाइटल सॉन्ग होली आई रे काफी लोकप्रिय हुआ, तो वहीं फागुन में वहीदा रहमान का रोल लोगों को काफी पसंद आया था। वास्तव में फिल्मों में होली के गीत धीरे धीरे जिंदगी की मस्ती के करीब होने लगे। यह सामाजिक एकता और भाईचारे को भी दिखाने लगा। होली का यही मतलब है, यह त्योहार समाज को जोड़ता है, दिलों को करीब लाता है। और सन 71 में जब फिल्म पराया धन आई तो उसका गीत होली रे होली रंगों की टोली, या फिर सन 1973 की ही फिल्म नमक हराम का गाना नदिया से दरिया, दरिया से सागर, सागर से गहरा है जाम में होली परंपरागत फिल्मी होली से काफी आगे निकल जाती है तो लोगों के दिलों को छू जाती है। यहाँ कोई रंगमंच नहीं है और ना ही होली का कोई कॉस्ट्यूम रूपक। यहाँ आम लोगों की मस्ती की टोली ही होली है। आखिर होली कितना बड़ा सामाजिक त्योहार भी है, इसे प्रस्तुत किया था अपने दौर की एक्शन और मार धाड़ से भरपूर फिल्म शोले ने, जो कि सन 1975 में रिलीज हुई थी। इस ब्लॉकबस्टर फिल्म के होली गीत ने अब तक के होली गीतों के सारे मानक ही बदल दिए। इसीलिए शोले कई मायने में ट्रेंड सेटर फिल्म साबित होती है। चलो सहेली चलो रे साथी, गांव की दो अलग अलग टोलियां, एक पुरुषों की एक महिलाओं की, दोनों के बीच हंसी ठिठोली, और फिर हेमा और धर्मेंद्र का गीत होली के दिन दिल खिल जाते हैं, रंगों में रंग मिल जाते हैं, गिले शिकवे भूल के दोस्तों दुश्मन भी गले मिल जाते हैं। यही संदेश इस फिल्मी गाने का था। सालों साल तक आम लोगों के व्यवहार में यह संदेश गूंजता रहा कि दुश्मन भी गले मिल जाते हैं इस त्योहार के दिन। इसके बाद तो हर होली गीत ब्लॉकबस्टर हो गया। होली गीत है तो समझिए फिल्म हिट है। जख्मी और दिल लगी जैसी फिल्म आती है, इसके गाने भी काफी हिट होते हैं, लेकिन जब यश चोपड़ा सिलसिला फिल्म लेकर आते हैं तो होली गीत की एक नई परिभाषा सामने आती है। रंग बरसे भीगे चुनर वाली रंग बरसे, अमिताभ बच्चन का गाया यह गीत होली के त्योहार के जैसे प्रमोशनल सॉन्ग बन गया। कटी पतंग शोले के बाद यह नया दौर था जब होली की मस्ती की परिभाषा पूरी तरह से बदल जाती है। क्योंकि होली रिश्तों और दिलों को भी जोड़ती है, लिहाजा सिलसिला के इस गीत का भी रिश्ता दिल के बहुत करीब हो जाता है। अमिताभ बच्चन ने रेखा, संजीव कुमार और जया की केमिस्ट्री का यह एक बेमिसाल रूपक है। सालों साल से बहुचर्चित और सालों साल तक चर्चा में रहने वाला भी। इस गीत को कवि डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन ने लिखा था, जिस पर शिवहरि ने लोक धुन की शैली पिरोई थी और जिसे उस वक्त के पॉपुलर सुपरस्टार अमिताभ बच्चन ने जब अपनी ही जानी पहचानी आवाज में वह गाकर मस्ती भरा अभिनय किया तो वह गीत युगों युगों की जिंदगी पा गया। किसी फिल्म में होली का इतना लोकप्रिय गाना दूसरा प्रोड्यूस नहीं हुआ। खुद अमिताभ बच्चन ने आगे चलकर बागबान में होली गीत गाया था, लेकिन लोकप्रियता के पादान पर सिलसिला का गीत ऊपर है। सन 82 की फिल्म राजपूत का गीत भागी रे भागी ब्रिजवाला हो, या कि नदिया के पार का गीत जोगीरी धीरे धीरे, कामचोर का गाना मलदे गुलाल मोहे,
मशाल का गीत होली आई रे जैसे गीत आते रहे और फिल्मी गीतों की झोली भरते रहे, लोगों को गुदगुदाते रहे। लेकिन सन 1993 के फिल्म डर ने एक बार फिर होली का मौसम बदल दिया। अंग से अंग लगाना सजन हमें ऐसे रंग लगाना, दीवाना के बाद इस फिल्म से शाहरुख खान सीन में आए, लेकिन इसके पीछे दिमाग यश चोपड़ा का था, जिन्होंने सिलसिला के होली गीत को आइकॉनिक बनाया था। यही वजह थी कि डर के इस गीत में भी सिलसिला के गाने की कुछ पंक्तियां मिक्स की गई थी। अमिताभ बच्चन के बैकग्राउंड के साथ शाहरुख खान की प्रेजेंस आगे भी रही। फिल्म मोहब्बतें एक तरफ गुरुकुल की परंपरा प्रतिष्ठा और अनुशासन और दूसरी तरफ एक म्यूजिक टीचर की आवारगी। इस फिल्म में शाहरुख खान ने म्यूजिक टीचर राज आर्यन की भूमिका निभाई थी और युवाओं के इंस्पिरेशन बने थे। और होली गीत था सोनी सोनी अखियों वाली हम तेरे दीवाने हैं। आनंद बख्शी का लिखा यह गाना काफी लोकप्रिय हुआ। होली के मौके पर आज भी यह खूब बजाया जाता है। मोहब्बतें साल 2000 की फिल्म थी और इसके 5 साल बाद फिल्म आती है मंगल पांडे द राइजिंग और द रेस अगेंस्ट द टाइम। मंगल पांडे द राइजिंग एक पीरियड ड्रामा फिल्म थी। आमिर खान और रानी मुखर्जी पर फिल्माए गए गीत देखो होली आई को काफी अच्छी तरह से डेकोरेट किया गया था, लेकिन द रेस अगेंस्ट द टाइम के होली गीत ने इस रेस में बाजी मार ली। डू मी अ फ्लेवर लेट्स प्ले होली ने खास तौर पर शहरी मॉडर्न सोसाइटी में जबरदस्त धूम मचाई। होली गीत को गांव और लोक धुनों के परिवेश से बाहर निकालकर महानगरों की यंग सर्किल में नए फ्लेवर के साथ पहुंचाया। एक ग्रांड स्केल पर प्रियंका चोपड़ा और अक्षय कुमार नजर आए। हिंदुस्तान की इस त्योहार की शान दिखी। साल 2005 के बाद कोई ऐसी फिल्म नहीं दिखी जिसमें होली का कोई ऐसा गाना हो जिसके जोश और धुन पर हम थिरक सकें। करीब 7-8 सालों के बाद एक फिल्म आई ये जवानी है दीवानी, जिसके होली गीत ने हवाओं में भांग मिला दिया। बलम ने ऐसी पिचकारी चलाई कि 8 सालों से सूखा पड़ा सिल्वर स्क्रीन का आंगन रंग गुलाल से लबरेज हो गया, क्योंकि फन लिरिक्स और रॉकिंग म्यूजिक का अनोखा कॉकटेल था। फास्ट बीट्स पर मस्ती और धूम एक आनंदवाद का चरम विस्फोट था। इस गीत संगीत पर युवा पीढ़ी इतना झूमी कि मानो एक गैप को भरने के लिए चारों तरफ से हवाएं दौड़ने लगी और बवंडर मच गया। हवा में मानो भांग मिला दिया गया था। मास्क लगाने पर भी उसके असर से बचना शायद नामुमकिन था। पर्दे पर दीपिका पादुकोण और रणवीर कपूर के डांस अदायगी ने धूम मचा दी। साल 2013 के बाद 2017 में बद्रीनाथ की दुल्हनिया में एक बार फिर से होली की डिस्को फ्लेवर वाली झलक देखने को मिलती है। होली गीतों में जमाने के बदलते रिवाजों के साथ प्रयोग होने चाहिए, लेकिन सालों से कोई ऐसा गीत देखने सुनने को नहीं मिला जो नई पीढ़ी को हमारे त्योहार की प्रासंगिकता और इसकी सामाजिकता की सीख दे सके। आखिर क्यों आज के दौर में फिल्मों में होली गीत अप्रासंगिक हो गए? यह एक बड़ा सवाल है। फिल्मों में पारिवारिकता है, सामाजिकता भी है, लेकिन रीति रिवाजों और रंगों से हमने परहेज कर लिया, जबकि हमारी रीति रिवाज और परंपराएं समाज में एकजुटता और भाईचारे का संदेश देती हैं। अगर आज के गीतकार आज की फिल्मों में होली गीत नहीं लिख पा रहे हैं या फिर वैसी कहानी नहीं रची जा पा रही है, तो क्या यह संभव नहीं होगा कि नई फिल्मों में पुराने होली गीतों को बगैर उसकी आत्मा और उसकी जो पवित्रता है उसको बगैर कोई क्षति पहुंचाए उसे रिप्रोड्यूस किया जा सके? अगर ऐसा होगा तो आज की पीढ़ी फिर से उन पुराने फिल्मी होली गीतों का आनंद नए तरीके से उठा सकेगी। आज की प्रस्तुति में बस इतना ही। पिक्चर प्लस पर हमारे और वीडियोस को देखिए, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। आप सबको होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
है।